ओह वाह, ये तो एक बैटमैन है, लेकिन ये धूप में क्या कर रहा है? चलो इससे पूछते हैं। ओए, ये तो अपने प्लांट्स की देखभाल कर रहा है। देखो, इसने एक छोटा सा पौधा लगाया है। वाओ, वेरी नाइस। ओए, यहाँ पे एक आयरन मैन भी है। मुझे लगता है इसने भी छोटा सा प्लांट लगाया हुआ है। देखो, ये रहा इसका छोटा सा पौधा। वाओ, ये इसकी देखभाल कर रहा है। बच्चों, आपको भी बहुत सारे प्लांट्स लगाने चाहिए, क्योंकि प्लांट्स हमारे नेचर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। वाओ, वेरी वेरी गुड। और यहाँ पे कौन है? वाओ, देखो, यहाँ पे एक ज़ेब्रा है। क्या आपको पता है ज़ेब्रा होता है Z फॉर ज़ेब्रा। देखो, ये तो यहाँ पे खाना खा रहा है। चलो इसको खाना खाने देते हैं। ओके, तुम यहाँ पे बैठ जाओ और जल्दी से खाना खा लो। ओके, चलो चलो चलो। उई, यहाँ पे ये कौन बैठा हुआ है? ये तो टाइगर है। T फॉर टाइगर। देखो, ये कहाँ जा रहा है? मुझे लगता है ये ज़ेब्रा को परेशान कर रहा है। ओ नो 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 नो, इसको बचाना पड़ेगा। चलो। अरे लेकिन ज़ेब्रा तो बहुत ऊपर है, ये ऊपर नहीं जा सकता। ओके, हमारा ज़ेब्रा बच गया। वेरी वेरी गुड। ओए, यहाँ पे स्पाइडरमैन भी है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे स्पाइडरमैन भी है और स्पाइडरमैन ने भी अपना एक अलग से प्लांट लगाया हुआ है। स्पाइडरमैन का पौधा कहाँ पर है? वाओ, ये रहा। स्पाइडरमैन ने इसको लगाया है। देखो बच्चों, ये सारे अपने लिए अलग अलग प्लांट्स लगा रही हैं, तो आपको भी अपने घर में प्लांट्स लगाने हैं। वो हमारे नेचर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अब स्पाइडरमैन को यहाँ पे बैठा देते हैं और देखते हैं। वाओ, ये देखो, यहाँ पर एक और बैटमैन है और ये है हमारा ब्लैक कलर का बैटमैन। इसके पास भी अपना अलग से एक प्लांट है। वाओ, देखो, ये इसको देख रहा है। कितना मजा आ रहा है। इन सब के पास अपने छोटे छोटे से प्लांट हैं। वी, इसको उड़ाते हैं। वाओ, देखो, हम तो नीचे आ गए। नीचे कौन कौन है? चलो फटाफट सारे टॉयज से मिलते हैं। वाओ, देखो, यहाँ पे बहुत सारे टॉयज हैं। ये कौन है? ये तो एक रेड कलर की छोटी सी मिनी कार है। चलो इसको चलाते हैं। ब्रूम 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 ब्रूम, कितनी तेज गई। वाओ, ये रहा हमारा डंपी डंपर। ये एक येलो कलर का डंपर है। चलो इसको नीचे उतारते हैं। उई, तो उतर गया। अब इसको चला कर देखते हैं। ये तो बहुत ब्राइट है। 3, 2, 1। वाओ, ये तो बहुत तेज जा रहा है। वाओ, यहाँ पे एक मॉन्स्टर ट्रक भी है। चलो अब इसको चलाएंगे। बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। चलो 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 चलो, ब्रूम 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 ब्रूम। वाओ, देखो, इसने तो टक्कर मार दी। ओ नो, ऐसा नहीं करते। ये तो रेलगाड़ी है। देखो बच्चों, एक ट्रेन। मुझे एक ट्रेन मिली। T फॉर ट्रेन। चलो इसको चलाएंगे। देखो, यहाँ पे ट्रेन भी लिखा हुआ है। चिक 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 रेलगाड़ी, चिक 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 रेलगाड़ी। आ गई हमारी रेलगाड़ी। वाओ, देखो कितना ज्यादा मजा आ रहा है। यहाँ पे और कोई भी है। वाओ, ये तो एक ऑटो रिक्शा है, ग्रीन कलर का ऑटो। चलो इसको चलाकर देखते हैं। पी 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 पी, आगे से हटो, हमारा ऑटो आ रहा है। वाओ, यहाँ पे येलो कलर का ट्रक भी है। देखो, इसके व्हील्स ब्लैक कलर के हैं। ओह, ये तुम कहाँ जा रहे हो? ओ नो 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 नो, ऐसा मत करो, गलत बात। चलो इसको चलाते हैं। ब्रूम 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 ब्रूम। बहुत मजा आ रहा है। चलो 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 चलो, जल्दी चलो जल्दी चलो। एक रेल बना के चलो। चलो चलो, पी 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 पी, मजा आ रहा है। वे, ओह वाह, ये तो एक बैटमैन है, लेकिन ये धूप में क्या कर रहा है? चलो इससे पूछते हैं। ओए, ये तो अपने प्लांट्स की देखभाल कर रहा है। देखो, इसने एक छोटा सा पौधा लगाया है। वाओ, वेरी नाइस। ओए, यहाँ पे एक आयरन मैन भी है। मुझे लगता है इसने भी छोटा सा प्लांट लगाया हुआ है। देखो, ये रहा इसका छोटा सा पौधा। वाओ, ये इसकी देखभाल कर रहा है। बच्चों, आपको भी बहुत सारे प्लांट्स लगाने चाहिए, क्योंकि प्लांट्स हमारे नेचर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। वाओ, वेरी वेरी गुड। और यहाँ पे कौन है? वाओ, देखो, यहाँ पे एक ज़ेब्रा है। क्या आपको पता है ज़ेब्रा होता है Z फॉर ज़ेब्रा। देखो, ये तो यहाँ पे खाना खा रहा है। चलो इसको खाना खाने देते हैं। ओके, तुम यहाँ पे बैठ जाओ और जल्दी से खाना खा लो। ओके, चलो चलो चलो। उई, यहाँ पे ये कौन बैठा हुआ है? ये तो टाइगर है। T फॉर टाइगर। देखो, ये कहाँ जा रहा है? मुझे लगता है ये ज़ेब्रा को परेशान कर रहा है। ओ नो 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 नो, इसको बचाना पड़ेगा। चलो। अरे लेकिन ज़ेब्रा तो बहुत ऊपर है, ये ऊपर नहीं जा सकता। ओके, हमारा ज़ेब्रा बच गया। वेरी वेरी गुड। ओए, यहाँ पे स्पाइडरमैन भी है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे स्पाइडरमैन भी है और स्पाइडरमैन ने भी अपना एक अलग से प्लांट लगाया हुआ है। स्पाइडरमैन का पौधा कहाँ पर है? वाओ, ये रहा। स्पाइडरमैन ने इसको लगाया है। देखो बच्चों, ये सारे अपने लिए अलग अलग प्लांट्स लगा रही हैं, तो आपको भी अपने घर में प्लांट्स लगाने हैं। वो हमारे नेचर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अब स्पाइडरमैन को यहाँ पे बैठा देते हैं और देखते हैं। वाओ, ये देखो, यहाँ पर एक और बैटमैन है और ये है हमारा ब्लैक कलर का बैटमैन। इसके पास भी अपना अलग से एक प्लांट है। वाओ, देखो, ये इसको देख रहा है।